हाँ जी गाइस, तो कैसे आप सब लोग। उम्मीद है कि आप बढ़िया होंगे। मेरी रॉनिन अभी सिर्फ 6000 किलोमीटर ही चली है और इसमें चेन नॉइज़ का बहुत इशू आ रहा है। बाइक में जक्स फेल हो रहे हैं और नॉइज़ का भी बहुत इशू आ रहा है। मैंने इसको 3 से 4 बार अलग अलग शोरूम पे चेक करा लिया, चेन सर्विस करा ली। लगभग 1000 रुपये मेरे इसमें खर्च हो गए, लेकिन ये इशू रिज़ॉल्व नहीं हो रहा है। तो इसको रिज़ॉल्व करने के लिए फ़ाइनली मैंने रोल ऑन की ये नॉइज़ फ्री किट ऑर्डर करी है, जिसको मैं 1 या 2 दिन में इंस्टॉल करूँगा। ये जानने के लिए कि मेरी बाइक में ये इशू क्यों आया और ऐसी कौन कौन सी बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी चाहिए ताकि आपको भी सेम तरीके की प्रॉब्लम ना हो, ये सारी चीज़ें मैं नेक्स्ट पार्ट में कवर करूँगा। तो जानने के लिए चैनल के साथ बने रहें। और यदि आप भी TVS रॉनिन में किसी भी तरीके की चेन नॉइज़ से रिलेटेड इशू फेस कर रहे हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। थैंक यू।